बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स और मेरे पेशेंट्स ऐसे हैं जो कि मुझसे ये क्वेश्चन पूछते हैं कि मैम जो हमारे जॉइंट्स हैं उसमें पॉपिंग और क्रैकिंग साउंड क्यों होता है। सबसे पहले आपको ये समझना होगा जो हमारे जॉइंट्स है उसके बीच में एक लिक्विड प्रेजेंट होता है जिसके अंदर कुछ गैसेस प्रेजेंट होती हैं लाइक नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड। जब भी हम मूवमेंट करते हैं तो जो हमारा कैप्सूल है जो कि जॉइंट को कवर करके रखता है वो स्ट्रेच होता है। जब वो स्ट्रेच होता है तो वो एक प्रेशर रिलीज़ करता है। जब प्रेशर रिलीज़ होता है तो वो एक बबल्स की फॉर्म ले लेते हैं और जब हम मूवमेंट करते हैं तो वो ब्लास्ट हो जाते हैं। इस पूरे प्रोसेस को कैविटेशन बोलते हैं और यूजुअली कुछ ऐसी कंडीशंस होनी चाहिए जिसमें हमें ये नहीं करना चाहिए, जस्ट लाइक इन्फ्लामेशन, हमारे कोई मतलब जॉइंट्स में इन्फ्लामेशन ना हो, स्वेलिंग ना हो, पेन ना हो, अदरवाइज़ ये कोई हार्मफुल नहीं होता और रिपीटेटिव मूवमेंट।